मैं चाहेंगे दूसरे के प्यार में गिरने से तुझे बचा रहा हूँ। सब मुझे भाव दे रही फिर भी सबको हटा रहा हूँ। तेरे बारे में सबको अच्छी बातें बता रहा हूँ। तेरे लिए मम्मी डैडी को मैं घर पे मना रहा हूँ। वजन मेरी थोड़ी घटा रहा हूँ। तुझे लीन बॉडी पसंद है, मैं हेल्दी खाने चबा रहा हूँ। सुनने में आया है तू लंदन में रहती है, अब भी जाके पहली टिकट कटा रहा हूँ। तू तो रापचिक है, सिचुएशन बड़ी ड्रास्टिक है। तेरा स्माइल बहुत हार्ड, बाकी सबकी प्लास्टिक है। दूर खड़ी अच्छी नहीं लग रही, तू मेरे पास ठीक है। हाथ से खाता था तेरे लिए खारा, चॉपस्टिक से ऑप्टिक से अलग अलग चश्मा लिया। घर पहुंचा तो मॉम स्टिक से मारी, मुझे सदमा दिया। बोली कि तू प्यार में नहीं पढ़ना, लेकिन मैं पढ़ने लगा था। तेरी चाल सब कमाल, अफसर आई रेजर गाल, सब बवाल हो जाएगा मेरे साथ रह के देख। तुझे कोई ना मिलेगा पूरे रास्ते में,